मेरा नाम सतीश कौशिक है। मैं छत्तीसगढ़ से हूँ। मैं एमएस इंस्टीट्यूट में ग्लास का काम सीखने आया हूँ। आज मेरा ग्लास का 5वां दिन है। पहले दिन हम लोग को नॉर्मल ग्लास सिखाया है, दूसरा दिन एमोलेड डिस्प्ले, तीसरा दिन कर्व डिस्प्ले और 5वां दिन आपका आईफोन का। आज मैंने खुद से ग्लास को रिमूव किया है, लगाया है, एक भी बबल नहीं है इसमें, पूरा क्लीन है। अच्छे तरीके से ग्लास कटिंग करना सिखाया है और ग्लू को क्लीन करना सिखाया है। कौन कौन सी केमिकल यूज करने वो भी बताया सर ने, और पंचिंग भी कैसे करना है वो भी बताया सही से, हाथ से भी बताया और पंचिंग मशीन से भी बताया। आज मैंने खुद से डिस्प्ले रिपेयर किया है। अगर ऐसा आपको ग्लास का काम सीखना है तो आइए एमएस इंस्टीट्यूट ज्वाइन कीजिए। थैंक यू दीपक सर, थैंक यू एमएस इंस्टीट्यूट।